भाई आप ये नीचे जो वीडियो देख रहे हो भाई, ठीक है, ये वीडियो जो है एक मेरा दोस्त है, उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है भाई, ठीक है। उस भाई की गाड़ी नींद में जो है पेड़ में जा टकराई, लेकिन गाड़ी देख के ऐसा लगता है भाई कोई नहीं बचा होगा, लेकिन भाई ऊपर वाले का रहम करम है भाई, ड्राइवर सेफ है, लेकिन उसकी गुम चोट लग चुकी है, पैर उसका टूट गया, ठीक है। नींद में गाड़ी भाई लग गई है, लेकिन भाई नींद में कोई ना चलाए, मेरी आपसे गुजारिश है, अपने परिवार में सुखी जाओ सुखी जाओ, ठीक है। और गाड़ी नींद में नहीं चलाना भाई, नींद लगे खड़ी कर लो। इतना बड़ा कांड हो गया भाई, नींद लगे कि भाई को गाड़ी खड़ी नहीं करी उसने, देख सकते हो आप। बाकी जय हिंद जय भारत।